आज मैं तुमको तमाचा मारना सिखाऊंगा। ठीक है, सिखाइए। सबसे पहले इसे हाथ में थूक लगाना है। ये लो पैसे, मेरी बिल्लियों को किडनैप करना है आज। ठीक है, काम हो जाएगा। हाँ, ये लो आशीर्वाद लो, और जाने के टाइम 500 की पत्ती रख देना। अरे आशीर्वाद, अबे हम तुमको चुराने आए हैं। चुराने? तुम जानते हो मेरे ऊपर किसका हाथ है? किसका? साले अपने बाप को हाथ लगा रहा है। ये लो तमाचा खाओ, बड़े आए चुराने वाले। बिल्लू मिल गया? हाँ मिल गया, यही मिला है। साला तमाचा मारने वाला बिल्ला रखे हुए हैं और बोल रहे हैं किडनैप कर ले।